इस वक्त मैं पटियाला में हूँ और शायद मैंने बहुत सालों के बाद चिड़ियों की इतनी चहचहाहट सुनी है। आप भी सुन पा रहे होंगे। कभी कभी यार हम लोग ना काम, टेंशन्स, इनके पीछे इतना लग जाते हैं ना कि हम रियल ब्यूटी को, नेचर ब्यूटी को हम इग्नोर करते हैं। पर असली सुकून जो है वो इसी में है।